अगर आप भी ऐसे ही मज़ेदार यखनी पुलाव बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरी इस रेसिपी को फॉलो करें। इसके लिए मैंने 1.25 किलो चिकन लिया था। उसके अंदर ग्रीन चिलीज़, साबुत लाल मिर्च, सॉल्ट, गरम मसाला, 5 टमेटोज़ ऐड करके और एक पूरा साबुत लहसुन ऐड करके इसकी यखनी बना ली। यखनी इतनी बनाई कि उसके अंदर ही राइस बन जाए। फिर इसके लिए मैंने मसाला लिया, ऑयल डाला, ऑयल में काफ़ी सारा प्याज ब्राउन कर दिया। आधा जो ब्राउन प्याज था वो मैंने निकाल दिया और जो आधा था उसके अंदर वही टमाटो यखनी से निकाल के डाल दिए। ग्रीन चिली पेस्ट डाला 2 टेबल स्पून, गरम मसाला, सॉल्ट, धनिया पाउडर, ज़ीरा, ये सब ऐड करके उसका अच्छा सा मसाला बना दिया। और आई थिंक 2 टेबल स्पून पुलाव मसाला डाला उसमें। उसका अच्छा सा ग्रेवी से मसाला बना के उसके अंदर मैंने राइस बना लिए। जब राइस दम के टाइम आ गया राइस का, तो मैंने वो जो चिकन यखनी से निकाला था उसको थोड़े से ऑयल में गोल्डन कर लिया था। फिर मैंने पहले उसके ऊपर ब्राउन प्याज की लेयर लगाई, फिर वो चिकन की लेयर लगाई, कड़ी पत्ता, धनिया, पुदीना, टमेटोज़, लेमन, इन सब की लेयर लगा दी और ऊपर से गरम मसाला थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दिया खुशबू के लिए। और इसको एटलीस्ट 15 मिनट्स का मैंने लो फ्लेम पे दम दिया। उसके बाद इसको साइड से उठा के सर्व करें आप इसको प्लेट में। ऊपर इसके वो जो मसाला है और जो चिकन है वो ऊपर रखें। इतना कोई मज़ेदार पुलाव है ये यखनी पुलाव, आप एक दफ़े ट्राई करेंगे, आपके घर वाले आपके फ़ैन हो जाएंगे। बहुत ही इजी और बहुत ही जल्दी बन जाता है। बिरयानी से भी ज़्यादा जल्दी बन जाता है। बिरयानी के तो फिर स्टेप्स हैं, लेयरिंग करनी होती है, इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत इजी पुलाव है। तो आप लाजमी पुलाव ट्राई करें, फिर उसको मुझे फ़ीडबैक दें कमेंट्स में कि आप लोगों को इसका टेस्ट कैसा लगा। ऐसी मज़ेदार रेसिपीज़ मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। ओके।